और चैनल लाइक सब्सक्राइब का मैं नहीं कहूँगा, आपकी अपनी मर्जी है। अगर दिल चाहे तो करो, नहीं तो नहीं करो, मुश्किल नहीं है। क्योंकि मैंने अपना चैनल जो बनाया ओनली सवाब की नीयत से बनाया है। पैसे मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि पैसे कभी भी इंसानों से कोई भी, अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कभी भी किसी से कुछ चीज़ मांगना नहीं है। अगर मांगना है तो मुझसे मांगो, मैं दूंगा। क्योंकि मैंने ये ज़मीन आसमान ये सब चीज़ बनाए हैं। इंशाल्लाह उसी से मांगेंगे, वही देने वाला है। इज़्ज़त ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में है।